हेलो नमस्कार दोस्तों, कैसे हो। आपका अपना चैनल मेडिसिन में आपका स्वागत है। मैं आपका दोस्त मोहन मलिक लेकर हाजिर हूँ एक नए वीडियो। दोस्तों, वीडियो में हम आपको जानकारी देते हैं मेडिसिन के बारे में। मेडिसिन को किस प्रकार से लेना है, क्या इसका लाभ है, क्या साइड इफेक्ट है, किस पेशेंट के लिए और किस प्रकार से इसका इस्तेमाल करना है। दोस्तों, इसका क्या प्राइस है, इन सभी बिंदुओं पर हम विस्तार से बात करते हैं। दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो आपसे हाथ जोड़कर रिक्वेस्ट है कि आप हमारे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब, लाइक, शेयर, कमेंट करना बिल्कुल न भूलें। और हमारी वीडियो आप तक सबसे पहले पहुंचे तो उसके लिए जो घंटी का निशान है उसको प्रेस कीजिए, उसको दबाइए और जो सबसे ऊंचे आल का निशान है उस पर कीजिए। जो हमारी वीडियो आप तक सबसे पहले पहुंचेगी उसका नोटिफिकेशन, जिससे आप उसको सबसे पहले आसानी से देख सकते हैं। आप उसको देख करके अपने आप को और अपने घर परिवार को स्वस्थ रख सके। दोस्तों, आज हम आपको एक नए मेडिसिन के बारे में बताएंगे जिसका नाम चुप सिरप है। दोस्तों, जैसा कि इसका नाम है चुप सिरप, दोस्तों किस पेशेंट के लिए और क्या इसका लाभ है। दोस्तों, बात कर लेते हैं किस पेशेंट के लिए। अगर आपको बहुत अधिक मात्रा में खांसी हो गई है तो उस खांसी को चुप कराने के लिए चुप सिरप का इस्तेमाल एक बार अवश्य करें। दोस्तों, कैसी भी खांसी हो, आपको सूखी खांसी हो या गीली खांसी हो या आपको बार बार दस्ता उठता है, बार बार गले में खराश है, तो उसके लिए बहुत ही बेहतरीन मेडिसिन है दोस्तों। जो इसका कैप है ये वाला, केवल एक कैप इसका इस्तेमाल करना है और आपको गुनगुने पानी के साथ इसका इस्तेमाल करना है। सुबह शाम आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। जैसा कि आप देख पा रहे हैं, चुप सिरप बहुत ही बेहतरीन और अच्छा इसका रिजल्ट है। एक बार इसका इस्तेमाल अवश्य करें। अगर किसी को खांसी है, अगर छोटा बच्चा है तो इसको आधा कैप और बड़ा है तो उसको पूरा कैप गुनगुने पानी के साथ सुबह शाम खाना खाने के बाद देना है। दोस्तों, बात कर लेते हैं इसके प्राइस की। दोस्तों, इसका प्राइस है 48, यानी कि इसका जो MRP है 48 रुपये इसका MRP है। बहुत ही सस्ती है और बहुत ही कम दामों में है। बहुत ही छोटा पैक है। जिसको दवा या सिरप लेने में तकलीफ है तो आप इसके लिए बेहतरीन और अच्छी मेडिसिन है। छोटा पैक है, इसको अधिक समस्या भी नहीं है लेने में और अधिक आपको खर्च भी नहीं करना पड़ेगा। दोस्तों, आपको हमारी दी गई जानकारी कैसी लगती है। अगर आपको हमारी दी गई जानकारी अच्छी लगती है, आप चाहते हैं कि हम यूं ही आप तक नई नई मेडिसिन के बारे में जानकारी पहुंचाते रहे, तो हमारा हौसला अफजाई के लिए ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब अवश्य करें। इसी के साथ धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।